कहते हैं अगर एक बार किसी को डायबिटीज़ हो जाता है तो वो कभी भी ठीक नहीं हो सकता और उसे जीवन भर मेडिसिन से ही गुजारा करना पड़ेगा। आजकल मेडिकल साइंस तो यही कहता है कि आपको मेडिसिन से ही पूरी ज़िंदगी आपका शुगर लेवल कंट्रोल करना पड़ेगा। तो चलिए मैं मेरी अपनी कहानी आप सबको सुनाता हूँ कि कैसे मैंने मेरा डायबिटीज़ रिवर्स किया। और सिर्फ डायबिटीज़ ही नहीं, डायबिटीज़ के साथ साथ मुझे हाई बीपी भी था, हाई यूरिक एसिड, मैसी बॉडी पेन और कॉलेज के दिनों से मुझे हाई कफ एंड कोल्ड एंड अस्थमा था। ये सारे के सारे डिजीज़ मैंने कैसे रिवर्स किए ये मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। तो शुरुआत करते हैं कफ एंड कोल्ड से। कॉलेज के दिनों में मुझे नॉर्मली कफ एंड कोल्ड रहता था, सर्दी खांसी जिसे आप कहते हैं। तो एज़ यूजुअल जैसे सब लोग करते हैं मैं भी एलोपैथी डॉक्टर के पास जाता था। वही नॉर्मल जो भी कफ एंड कोल्ड की जो भी मेडिसिन रहेंगी वो मुझे प्रिस्क्राइब करते थे और उस हिसाब से मैं लेता था और वो कुछ टाइम के लिए ठीक हो जाती थी और फिर वापस नॉर्मल हो जाता था। लेकिन ये फ्रिक्वेंटली जंप मारता था, वापस सर्दी खांसी हो जाएगी, वापस मैं डॉक्टर के पास जाता और ये सिलसिला कंटिन्यू रहा था। और एक टाइम ऐसा आ गया था कि कंट्रोल नहीं होने की वजह से मुझे हाई डोज ऑफ एंटीबायोटिक देना शुरू कर दिया डॉक्टर ने, और उससे भी कंट्रोल नहीं होता था तो इंजेक्शन भी देते थे टू कंट्रोल दिस कफ एंड कोल्ड। तो ये धीरे धीरे ये कफ एंड कोल्ड अस्थमा में परिवर्तित हो गया, क्योंकि बिकॉज ऑफ दिस सप्रेसिंग द कफ एंड कोल्ड, ऐसा बोल सकते हैं आप। ठीक करने के चक्कर में ओवर डोज ऑफ एंटीबायोटिक और ओवर डोज ऑफ इंजेक्शन दे दिया मुझे, और वे अल्टीमेटली मुझे दमे की बीमारी भी लग गई। और एक समय ऐसा आया कि जब मेडिसिन से भी ये अस्थमा कंट्रोल नहीं हो रहा था तो डॉक्टर ने मुझे पंप प्रिस्क्राइब कर दिया। तो जब भी मुझे ये दमा का अटैक होता था, यूजुअली रात को ही होता था या तो फिर मिडनाइट को, तब मैं ये पंप लेता था टू कंट्रोल दिस अस्थमा अटैक। अब ये अस्थमा का इश्यू तो था ही मुझे, और साथ में ड्यूरिंग माई मिड-30s आई वॉज डायग्नोज्ड विथ क्रोनिक डिजीज़ कॉल्ड डायबिटीज़, हाई ब्लड शुगर। तो जैसे ही मुझे पता चला कि मुझे हाई ब्लड शुगर है, पहले तो मतलब क्या बोलते हैं हम, किसी को अगर हाई ब्लड शुगर हो जाता है तो वो कैसा फील करता है, मतलब लाइफ ख़त्म हो गई जैसा। क्योंकि उन दिनों में ऐसा ही था कि एक बार आपको ब्लड शुगर हो गया तो वो कभी भी ठीक नहीं हो सकता, आपको जीवन भर मेडिसिन ही लेनी पड़ेगी। आपको खाने में भी रिस्ट्रिक्शन करना पड़ेगा, आप जो आपकी पसंद की चीज़ें जो है वो कभी भी खा नहीं सकेंगे, एट्सेट्रा एट्सेट्रा। ये सब टोटली फील होना मुझे शुरू हो चुका था उस टाइम पे। और जैसा कि आप सब लोग जानते हैं कि डायबिटीज़ इज़ अ गेटवे फॉर मैनी मोर डिजीज़, और मेरे साथ भी वैसा ही कुछ हुआ। पहले हाई ब्लड शुगर हुआ और कुछ ही सालों में मुझे हाई यूरिक एसिड और हाई बीपी और मैसिव बॉडी पेन, ये तीनों बीमारी लग चुकी थी। तो अब मेरे साथ अगर आप देखेंगे तो एक तो अस्थमा, हाई कफ एंड कोल्ड था, दूसरा था हाई ब्लड शुगर, हाई बीपी, हाई यूरिक एसिड और ये मैसिव बॉडी पेन था। मेरे लेफ़्ट हैंड, पूरा लेफ़्ट साइड में इतना पेन होता था कि जब भी मैं जॉब से रिटर्न आता था शाम को 8 बजे, तब सबसे पहले मैं मेरी वाइफ से मेरा पैर को दबवाता था, इतना मैसिव बॉडी पेन होता था। और उस टाइम पे मैं अगर मेरा बीपी मेज़र करता था तो इट वाज कमिंग अराउंड 110 और 160, इतना हाई बीपी रहता था मुझे ड्यूरिंग दोज डेज। अब मेरा एक ही एम था कि इतनी सारी बीमारी के साथ हाउ कैन अ पर्सन कैन लिव। तो मैंने तो ठान लिया था कि ये जितनी भी सारी बीमारी है जो मेडिकल की भाषा में इनक्योरेबल है, मतलब इसको कभी भी ठीक नहीं हो सकती। लेकिन मैं इंटरनेट पे वही सर्च करता था हर बार कि हाउ टू परमानेंटली क्योर डायबिटीज़, हाउ टू क्योर हाई बीपी
मैंने कभी भी ड्यूरिंग सर्च ऑल्सो ऑन गूगल आई नेवर टाइप दैट हाउ टू कंट्रोल डायबिटीज़ और हाउ टू कंट्रोल बीपी। मैं हमेशा यही सर्च करता था कि हाउ टू क्योर परमानेंटली डायबिटीज़ और हाई बीपी और अस्थमा। मतलब कभी भी मैंने ऐसे नेगेटिवली भी सर्च नहीं किया कि कंट्रोल नहीं, बिकॉज मुझे कंट्रोल नहीं करना था, मुझे इसको परमानेंटली क्योर करना था। और आई वॉज कॉन्स्टेंटली सर्चिंग टू क्योर ऑल दिस डिजीज़। और एक दिन ऐसा आया कि मुझे एक मेंटर मिल गया। मैंने उन मेंटर को अप्रोच किया, फिर उनके क्लासेस मैंने अटेंड किए और जो जो उन्होंने मुझे बताया वो सारा का सारा मैंने 100% फॉलो किया। क्या खाना है, क्या पीना है, किस टाइम पे खाना है, किस टाइम पे एक्सरसाइज करनी है, कौन सी एक्सरसाइज करनी है, कितनी मात्रा में करनी है, वो सारी की सारी जो भी इंस्ट्रक्शन मुझे दी गई वो मैंने सारी की सारी फॉलो की और मिरेकल जैसा हो गया। एंड विद इन 3 मंथ मेरा डायबिटीज़ जो कि HbA1c 8.4 था वो 3 महीने के अंदर 6.0 आ गया। दैट इज़ नॉन डायबिटिक रेंज। और ड्यूरिंग दिस जर्नी ऑफ रिवर्सल ऑफ डायबिटीज़ साथ ही साथ में जब ये फॉलो कर रहा था तो उसके साथ में हाई बीपी, यूरिक एसिड, बॉडी पेन और ये कफ एंड कोल्ड एंड अस्थमा, ये जितने भी सारे डिजीज़ थे वो ड्यूरिंग दिस रिवर्सल जर्नी सारे के सारे ठीक हो गए। तो आप अगर सोचेंगे कि तो ये 3 महीने में ऐसा तो मैंने क्या फॉलो किया कि जिसकी वजह से ये सारे डिजीज़ मुझे अच्छे हो गए और वो भी विदाउट मेडिसिन। तो उस टाइम पे मैंने वेगन डाइट फॉलो किया था पूरा। मैंने पूरा का पूरा डेयरी प्रोडक्ट बंद कर दी थी, डेयरी प्रोडक्ट नहीं लेता था, फिर बेकरी प्रोडक्ट भी बिल्कुल नहीं लेता था और नॉनवेज नहीं, नॉनवेज तो वैसे भी मैं बहुत नहीं लेता हूँ। नॉनवेज, अल्कोहल, डेयरी प्रोडक्ट, बेकरी प्रोडक्ट, ये सारी की सारी मैंने बंद कर दी थी जैसे कि मुझे इंस्ट्रक्शन दी गई थी। और पूरा का पूरा वेगन डाइट लेता था, प्लांट बेस्ड डाइट था। तो वो प्लांट बेस्ड डाइट स्प्राउट्स, नट्स एंड सीड्स, फ्रूट्स, ग्रीन लीफी वेजिटेबल्स का जूस, टाइम टू टाइम जिस तरह से मुझे बोला गया था उस तरह से मैं पूरा का पूरा फॉलो किया। और इस तरह से मैंने मेरे सारे के सारे जो क्रोनिक डिजीज़ जो थे, जो मेडिकल की भाषा में कभी भी क्योर नहीं हो सकते, वो मैंने परमानेंटली क्योर कर दिए। और अब इस सब होने के बाद मुझे ऐसा लगा कि जिस तरह से मैंने मेरा ये सारे के सारे डिजीज़ क्योर किए हैं तो क्यों ना ये बाकी लोगों को भी इसके बारे में बताया जाए, हेल्प की जाए। तो इसलिए मैंने एक सर्टिफिकेशन कोर्स भी किया, सर्टिफाइड डायबिटीज़ एजुकेटर का। और फिर मैं अभी बाकी लोगों को भी इसके लिए प्रमोट करता हूँ कि आप भी इसमें जुड़िए और अपने जो भी डायबिटीज़ है या हाई बीपी है, जो भी डिजीज़ जो है, जो मेडिकल भाषा में कभी भी ठीक नहीं हो सकते, उसे आप मेरे साथ जुड़ के क्योर कर सकते हैं, वो भी परमानेंटली, एंड दैट इज़ ऑल्सो विदाउट मेडिसिन। तो इस तरह से दिस वाज माय जर्नी, किस तरह से मैंने मेरा जो भी डिजीज़ था वो रिवर्स किया। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें, और अगर आप ये वीडियो से सच में रेजोनेट कर रहे हैं और अपने आप को रिलेट कर रहे हैं तो ये वीडियो को उन लोगों तक ज़रूर पहुँचाएं जो इस तरह की क्रोनिक डिजीज़ से अभी सफ़र कर रहे हैं। हो सकता है कि आपके एक शेयर से किसी की लाइफ बच सकती है। वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें। थैंक यू, आभार।